हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। और आज मैं आपको बताने लगा हूँ अगेन वही सेम मेरा पुराना नेक्सॉन का सनरूफ़ का इशू। गाड़ी मेरी सर्विस सेंटर पे लगी हुई है और सनरूफ़ इसकी सारी की सारी खुल चुकी है। आप देख रहे हैं कि पूरी की पूरी गाड़ी की रूफ़ निकल चुकी है, इसकी सनरूफ़ जो है वो बाहर निकाल चुके हैं। इसमें जो पुरानी इसकी टिक टिक की आवाज़ आ रही थी वो अभी आइडेंटिफाई किए जा रहे हैं कि एक्चुअल में वो आवाज़ आ कहाँ से रही है, कहाँ की नॉइस है वो, और वो आइडेंटिफाई कर रहे हैं अभी सर्विस सेंटर वाले। सो इनको एक दो जगह ऐसी आइडेंटिफाई हुई है जहाँ पे वो आवाज़ अभी कर रही है, तो ये कह रहे हैं कि उसको अब हम फिल कर देंगे अंदर उसके कुछ केमिकल फिल करके। जो आप यहाँ पे साइड पे देख रहे हैं वाइट कलर का कुछ केमिकल भरा हुआ है, ऐसा ही इन जगहों पे भी ये कह रहे हैं कि हम केमिकल भर के इसको फिल कर देंगे। सो ये अब वीडियो है, इसमें वो ऑलरेडी केमिकल फिल कर चुके हैं। ये आप देख रहे हैं हमारी गाड़ी का पूरा अंदर का पार्ट जिसका बुरा हाल हो चुका है। कहीं पे वेल्डिंग कर दी है इन्होंने, कहीं पे ये केमिकल फिल कर दिया है ताकि कहीं से नॉइस ना आए। तो एक आप लोग मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना कि नई गाड़ी में इतना कुछ क्या आप ये बेयर करोगे, क्या कोई बंदा इस चीज़ को बेयर कर सकता है। ये देखिए इसके मेरी पूरे के पूरे इसको खोलने के चक्कर में बार बार इसके सारे लॉक भी टूट चुके हैं, सारे के सारे लॉक तोड़ दिए गए हैं। अब ये कह रहे हैं कि हम इसको रिप्लेस करके नया लगाएंगे। नई गाड़ी है, स्टार्टिंग से ही मेरे को गाड़ी में दिक्कत रही है, बहुत से इशू आते रहे हैं और कितनी बारी इसकी सनरूफ खुल चुकी है इसी के चक्कर में। ये डेमो कार है, अभी इस डेमो कार की सनरूफ इन्होंने खोली है। वो सनरूफ का पार्ट इस डेमो कार से निकाल के इन्होंने अपनी वाली गाड़ी में अभी एडजस्ट करेंगे और अपनी वाली गाड़ी का सनरूफ इस गाड़ी में लगाएंगे। ये देखिए सनरूफ यहाँ से उतार के इन्होंने नीचे रखी हुई है और ये अभी इसको इंस्टॉल करेंगे अपनी गाड़ी में। डेमो कार का सनरूफ निकाल के इन्होंने अपनी गाड़ी में इंस्टॉल कर दिया है। अभी इसको ही स्क्रू वगैरह सारे कस रहे हैं, इसको टाइटली कस के अब इसके बाद में फिर दोबारा ट्रायल पे जाएंगे, देखेंगे कि हाँ भी अब कहीं से नॉइज़ का इशू तो नहीं आ रहा। अगर फिर भी कहीं से नॉइज़ का इशू लगा तो क्या ही कह सकते हैं भाई लोग, क्योंकि ऑलरेडी इस गाड़ी का 7-8 बार सनरूफ खुल चुकी है और वो आवाज़ जो है वो हटने का नाम नहीं ले रही है। काफ़ी बार हो चुका है। सर्विस सेंटर वालों ने मेरे को इंश्योर भी किया कि अभी आपको दिक्कत नहीं आएगी। सो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि मेरे को ये कंप्लेंट करनी है इसके रिलेटेड टाटा को। मैं चंडीगढ़ से बिलोंग करता हूँ, तो प्लीज़ मेरे को सजेस्ट कीजिएगा मैं किन को अप्रोच कर सकता हूँ और क्या कर सकता हूँ ताकि ये इशू जो है वो रिज़ॉल्व हो जाए। और आपने गाड़ी की अंदर से हालत भी देख ली है सारी की सारी, इस चीज़ के ऊपर भी मुझे गाइड कीजिएगा कि अब इसके ऊपर क्या एक्शन लिया जा सकता है। बिकॉज़ अंदर से गाड़ी जो है वो सारी की सारी इन्होंने बुरे हाल कर दिए हैं। कहीं से वो वेल्डिंग हो रखी है, कहीं पे कुछ उन्होंने जो केमिकल्स उसको फिल किया है वो उसके पूरे बुरे हाल कर दिए हैं, जो कोई भी बंदा नई गाड़ी में एक्सपेक्ट नहीं करता। और उस चीज़ को आप भी अगर कंपनी वाले ऐसे करते भी हैं तो आप भी उस चीज़ को मानोगे नहीं कि ये सही है। मुझे तो ये चीज़ बहुत गलत लगी। और नई गाड़ी ली है हमने और नई गाड़ी के बाद में भी इतनी चीज़ें हमें फेस करनी पड़ रही हैं। हम अपनी नई गाड़ी में इतना कुछ करवा रहे हैं ड्यू टू जस्ट अ मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट, जो कि हमारी गलती तो है नहीं। सो अभी ये दोबारा सनरूफ कसी दी है ये दोबारा से, और इस पर अब ड्रेनेज पाइप्स जो हैं वो सेट कर रहे हैं। और आफ्टर ड्रेनेज पाइप्स ये गाड़ी प्रॉपर इसको दोबारा राइड पे लेके जाएंगे, देखेंगे कि क्या इशू है सेम कि नहीं। अब होपफुली अब नया दोबारा कोई इशू आएगा नहीं, क्योंकि मेनली जो इनका कहना था कि सनरूफ का जो पार्ट है उसी में नॉइस आ रही थी। तो अभी होपफुली की नॉइस नहीं आएगी, गाड़ी स्मूथ चलेगी, कोई आवाज़ ऐसी नहीं आएगी। तो रूफ़ हमारी लगा दी है सारी की सारी। बार बार खोलने के बंद करने के चक्करों में ये एंटायर जो ऊपर का रूफ़ का पार्ट है इसके लॉक भी ढीले हो चुके हैं। बहुत सी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। मैं बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हूँ टाटा की सर्विस से। दोस्तों प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना अगर आपके पास इस चीज़ का कोई सजेशन है या आप मेरे को कुछ गाइड करना चाहते हो। मैं आपके कमेंट्स की वेट करूँगा। थैंक यू सो मच।